आज कॉलेज वालों ने एक छोटा मोटा फंक्शन रखा है, ठीक है, बॉन फायर रखा है, सही है, और थोड़ा सिंगिंग कंपटीशन, डांसिंग कंपटीशन, इस तरह का भी कह रहे थे कि सीन है। जी तो गाइस अभी बज रहे हैं तकरीबन शाम के 4:30 और आपका भाई फुल रेडी हो चुका है, ठीक है, कॉलेज के फंक्शन में जाने के लिए। पहले जो अपना दोस्त है अमार, जिसको आपने क्रिकेट वाले ब्लॉग में देखा होगा, तो पहले मैंने अमार को पिक करते हुए जाना था, लेकिन अभी उसका मैसेज आएगा कि वो अपने अब्बू के साथ जाएगा, तो फिर मैं अभी सीधा स्ट्रेट कॉलेज जाऊँगा, ठीक है। एक और दोस्त आ रहा है, 15-20 मिनट तक पहुँचेगा वो, तो उसके साथ फिर हम सीधा कॉलेज जाएंगे। फिर अमार से मैं आपको वहीं पर जाकर मिलवाऊंगा, ठीक है। तो बस अभी रेडी तो हो चुके हैं, ठीक है। 15 मिनट में दोस्त आएगा और हमने बस जूते पहनने हैं अभी, तो जूते पहनते हैं और उसके बाद हमने एक वाउचर भी लेना भाई, फीस वाउचर अपना इधर पड़ा होगा यार, मैंने रखा था किधर है ये रहा। तो भाई ये फीस वाउचर भी लेना हमने, क्योंकि ये कॉलेज वालों ने कहा फीस वाउचर लेके आना ताकि पता लग सके आप कौन से कॉलेज के बंदे हो, इसी कॉलेज के बच्चे हो के आउटसाइडर हो। तो जब भी कोई इवेंट होता है ना तो फीस वाउचर करते हैं। वैसे तो स्टूडेंट आईडी उन्होंने बना के दी हुई है, लेकिन मुझे नहीं मिली क्योंकि मैंने लेट एडमिशन लिया था ना, तो मुझे अभी स्टूडेंट आईडी नहीं दी उन्होंने। बाकियों के पास स्टूडेंट आईडी है, तो मैं इसी से काम चलाऊंगा। होप्स हो कि इससे काम चल जाए, देखते हैं भाई। इसको हम रख लेते हैं अभी जेब में, ठीक है, और फटाफट से जूते पहनते हैं और फिर निकलते हैं। And now you better back down, 'cause I'm coming for you. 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 I'm sick of feeling like I just keep chasing, but that'll never be that fast. Just leave me alone, I'll do it on my own, and I will let them know when the lights shine bright. Look pale as a ghost to all those opposed. I'm coming here to show how to live life right, and now मजा आया। तो मार भाई क्या हाल है? क्या हाल है? किधर गुम हो? मैं ढूंढ रहा हूँ यार, आपको कब से ढूंढ रहा हूँ। फोन देखिए, यहाँ पे देखो यार, मैंने देखा नहीं फोन। अरे मार मुझे अभी मिला यार, ठीक है, रात हो गई है इस वक्त, सही है। गोलगप्पे तो खाएं जरा, आओ जरा गोलगप्पे खाते हैं। आओ मार भाई चेक करो जरा। नहीं पहले शुरू करो ना, जरा रिव्यू दो कि कैसा है। चलो भाई हम भी जरा चेक मारे। ये तो भाई मजेदार। हमार भाई सुनो तो सही, मैं कह रहा हूँ यार जाके जरा सिंगिंग करो, कोई डांसिंग करो यार। शौक नहीं मेरे नहीं यार, करो तो सही, कुछ शुगर मेला लगेगा ना। हंसेंगे भाई लोग तो मेरे ऊपर। See my name, love being a loner, always moving closer, knew exactly what I wanted to have, fear of growing older, chip all on my shoulder, told myself I'm never looking back, and now I'm cold and dissonant, I'm losing my innocence. कॉलेज से तो हम निकल आए थे, ठीक है। कंसर्ट का तो बताओ कैसा रहा यार? डांस का मजा आया, मोटे का। अच्छा वो, हाँ, उसकी वीडियो मैंने बनाई है, आप लोग भी देखेंगे, ठीक है, उसकी मैंने वीडियो बनाई है। और खास में सही था बस, और कुछ इतना खास बस यार इतना सही था बस, ठीक है। बॉन फायर वगैरह ना 7-7:30 का टाइम हो रहा है अभी, और अभी अली भाई हमें ना हरीसा खिलाने लाए हैं, ठीक है। हेलो कर दो अली भाई। पहले ये आ नहीं रहे थे ब्लॉग में, ठीक है, बड़े शर्मा रहे थे, लेकिन मैंने कहा चलो यार अभी आए हैं बाहर तो आ ही जा, तो क्या बड़े मुश्किल से इनको मनाया है। तो फाइनली अभी हरीसा तैयार हो रहा है, ठीक है, देखते हैं किस तरह का। हमारे भाई तो पहली बार ट्राई करेंगे हरीसा, है ना? दूसरी बार भाई, दूसरी बार इसने मुझे पहले ही बताया, ठीक है। तो जैसे ही हरीसा आता है फिर आपको चेक कराते हैं और फिर टेस्ट करके बताते हैं कि किस तरह का। यहाँ पे भाई हरीसा का माहौल चेक करने आए हैं, चेक करो भाई। देखने में तो अच्छा लग रहा है ना। चेक करेंगे अभी, आ जाओ अंदर ही आ जाओ, सर्दी बहुत है भाई, अंदर ही सही है जी। तो गाइस हरीसा आ चुका है अपना, चेक करो यार। क्या ये कबाब है ना इसके अंदर, है अली भाई? ये कबाब हो गया, ठीक है। ये इनकी कोई स्पेशल चटनी है, ये आ गई मक्खन वाली रोटियां। और भैया मार भाई कैसा रिएक्शन आपका? अभी तो ठीक लग रहा है, खा के देखो जरा, चेक कराओ जी। तो वैसे मार भाई को मैंने बड़ा कहा है कि ना टेस्ट कर ले, ठीक है। पहले अली भाई का टेस्ट बताओ कैसा लगा? जबरदस्त। 10 में से कितने दोगे? 10 में से 10 दोगे?
ज़रा मैं भी चेक करता हूँ। बिस्मिल्लाह। मज़े की तो है यार, ऐसी बात नहीं है। मजेदार। कुमार भाई ज़रा टेस्ट करके बताएंगे। अच्छा सही सही बता यार। ये 10 में से कितने देगा? 5। 10 में से 5। कुमार भाई ने ना दरअसल ये इतना शौक नहीं है इसको ये इस तरह की चीज़ें खाने का, तो इसलिए इसने 5 दिए। मैं तो 10 में से 10 दूंगा, ठीक है। और अभी बस खाते हैं मज़े से, उसके बाद फिर आपसे मिलते हैं। जी तो गाइस हरीसा खा के फारिग हो गए, बहुत मज़ा आया, ठीक है अली भाई यार, थैंक यू यार। और अमार भाई, अमार भाई को यार नहीं सच में ना नहीं मज़ा आया, ठीक है, क्योंकि इन्होंने मुझे बताया कि मुझे देसी खाना बिल्कुल पसंद नहीं है। मुझे लगता है ये रोज़ बर्गर खाते हैं, ये बर्गर खाते हैं, ये कल रात ये लोग बर्गर खाते रहे हैं, कल रात ये लोग पिज़्ज़े खाते रहे हैं। ओके करो भाई, ओके ओके। जी तो गाइस मैं करता हूँ इस व्लॉग को एंड, ठीक है। अल्लाह हाफिज़। मैं इस व्लॉग को यहाँ पे एंड करता हूँ, ठीक है। बहुत मज़ा आया, ठीक है। और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thinking that one day they'd see